ਚੁੱਟ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਅਗੇ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚਟੋਨੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਰਨਾਲ ਮੋਰਚੇ ਤੇ ਲੰਗਰ ਸਬੰਧੀ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਚਟੋਨੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਹਿਬਾਨ ਵੱਲੋਂ ਲੰਗਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਨਾਲ ਮੋਰਚੇ ਤੇ ਲੰਗਰ ਢੁਲਾ ਕੇ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਇੱਥੇ ਦੱਸਣ ਜੋ ਗ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਕਰਨਾਲ ਚ ਲੱਗੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਪੱਕੇ ਮੋਰਚੇ ਦਰਮਿਆਨ किसान को गुरनाम सिंह चुटनी ने अकाली दल तो मदद मांगी थी जो कि झूठ है और की कुछ क्या गुरनाम सिंह चुटनी ने आ तो नहीं कोई और आए उन्होंने लंगर बना के पचायो सवेरे चाय पचाई बिस्कुट पचाये और पता नहीं क्या-क्या पचाये बहुत सेवा कर रहे हैं हम अति है भारी हैं लेकिन इस पे एक छोटा सा बयान बादल साहब का आया है सुखबीर बादल साहब का और उसने कहा है कि गुरनाम सिंह ने मेरे को कल फोन किया था कि गुरुद्वारा साहब से लंगर करनाल में भिजवाया जाए तो वो क्यों बयान दिया उसके पीछे क्या मनसा थी परमात्मा जाने मैंने अभी तक बयान सुना नहीं है लेकिन मीडिया वालों ने भी मेरे से आते आते कई सवाल कर लिए कि उन्होंने ऐसा बयान दिया है क्या आपकी कोई बात हुई थी वो क्या दर्शाना चाहते हैं मेरे को नहीं पता लेकिन गुरुद्वारे वाले हमारी खुद सेवा कर रहे हैं हमें फोन करने की क्या जरूरत थी बादल साहब को क्या लंगर के लिए बादल साहब को फोन करेंगे और क्या बादल साहब सारे गुरुद्वारे कोई ठेकेदार थोड़ा ही हो गए हैं कि उन्हीं के कहने से लंगर आएगा सवेरे नाडा साहब से लंगर यहां पे आया वहां के जो हेड है वो मेरे को मिले उन्होंने कहा जी, हम नड्डा साहब से लंगर लेके आए हैं मैंने कहा जी सैल्यूट है आपको आपके बहुत धन्यवाद दिए आभारी आप कहा नाटा साहब से लेके करनाल में लेकर पहुंचे बहुत धन्यवाद लेकिन बादल साहब का ये कहना हमें बड़ा अटपटा लगा है कि गुरुनाम सिंह ने कहा है मैंने ना कोई उनको फोन किया ना मेरे कहीं सनगुमान है कि उनको करें ना मेरी को उनसे जानकारी है कोई रिश्तेदारी है कोई मित्रता मैं उनको फोन करूं लेकिन वो किस तरह का भ्रम किसानों में फैलाना चाहते हैं या ये दिखाना चाहते हैं कि हम बहुत बड़े सेवादार हैं किसानों के शायद वो ये दिखाना चाहते हैं क्योंकि पंजाब में उनकी रेपुटेशन बहुत खराब हो चुकी है लोग बढ़ने नहीं दे रहे हैं शायद वो इसलिए कहना चाह रहे हैं तो साथियों मेरा साफ तौर पर कहना है मीडिया वाले भाई भी सुन ले वैसे तो उसका बयान मेरे पास अभी तक आया नहीं मैंने सुना नहीं लेकिन मैंने ना उनसे कोई बात की है ना मेरी को उनसे बात हुई है वो बिल्कुल जो है वो बयान निराधार बयान है हाँ गुरुद्वारे वालों के हम अति आभारी है अति आभारी है कि वो लंगर की बहुत सेवा करते हाँ एक अपील एक एक अपील एक अपील, एक अपील, एक अपील ये धरना 24 घंटे का है यहाँ पे आप सभी लोग डटे रहेंगे एक बात दूसरा बात मैं थोड़ी सी रिक्वेस्ट टिकाय साहब से करूंगा कि जो यूपी के इधर वाले जिले हैं हरियाणा के साथ लगती उनको आप थोड़ा सा और विनती कर दें कि वो यहां पे अपनी हाजिरी रखें क्योंकि दूर के ज्यादा दूर के लोग नहीं आ सकते लेकिन यूपी हमारा पड़ोसी है बिल्कुल जो इधर वाले लोग हैं जो यहां पे धान भी बेचने आते हैं जो सारे का वो लोग भी यहां पे हाजिरी और रखें ताकि यहां पे अच्छी हाजिरी बने सब कर देंगे दसन जो है कि सुखबीर बादल ने आख्या सी कि बीते दिन ही उन्होंने किसान आगू गुरनाम सिंह छटूनी का फोन आया सी ਟੁਡੁਨੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾਲ ਮੋਰਚੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਸੰਕਟ ਚਾਦਾ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਲੰਗਰ ਪਾਣੀ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿਸ ਆ ਜੋ ਹਰਿਆਣਾ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਸੇ ਉਹਨਾਂ ਚ ਟੁਡੁਨੀ ਨੂੰ ਹਰ ਸੰਭਵ ਮਦਦ ਦੇਣ ਦਾ ਫਰੋਸਾ ਦਿੱਤੇ